आज मैं वापस आ चुका हूँ सीओडी के साथ। तो गाइस आपने सुना होगा कि मेरा आपने नहीं सुना होगा लेकिन मैं आज आपको बता देता हूँ कि मेरा शॉटगन के साथ कभी रिलेशनशिप अच्छा नहीं रहा है। मैं जब भी उसको पकड़ता हूँ हर बंदा मार देता है, जब भी पकड़ता हूँ। तो आज मैंने सोच लिया तो कि मैं आज करूँगा शॉटगन चैलेंज, जो कि फेल हो चुका है। सॉरी गाइस, इसका सेकंड पार्ट भी निकालूंगा। लेकिन गाइस मैंने इसलिए वीडियो को डाला है क्योंकि आपको बता सकूं कि अपने एनिमीज़ को कभी कम मत समझना, क्योंकि मैं तो समझ रहा था। अभी आप देखो क्या मेरे को लेसन मिलता है। मैं इस सांप को मार दूँ, जिसकी जहर निकाल देता हूँ मार मार के। तभी मैं इसको लूटने जाती हूँ, नाक को। ये नाक को लूटा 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 मेरे को एक शॉट देखना, मेरे एमिंग देखना कहाँ मार रहा हूँ मैं। फिर अब इसको देखता हूँ, फिर हेलो हाय। इसको मैं समझ नहीं आता मेरे को इसमें आया नहीं आया कि यू नॉक ये अपने आप ही नॉक होगी। पता नहीं बाय गॉड कैसी सीओडी है यार, पता नहीं ग्लिचेस सीख करो। मैं अपने सीओडी मैं आज मैं पहले फर्स्ट गन चैलेंज कर रहा था, लेकिन मेरे हाथ में आई शॉट गन। इससे पहले मैंने वो रिकॉर्डेड डाला नहीं, लेकिन मैंने उसमें गेम में क्या तबाही मचाई। लेकिन मैं मर गया, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा किल लगाए, तभी मेरे को आए कि शॉट गन चैलेंज करते हैं। तो गाइस ये पार्ट 1 होगा, इसका आ जाएगा पार्ट 2 जो होगा कल। तो गाइस अभी बेल आइकन दबा दो, सब्सक्राइब कर दो श्रान मतलब एक्स गेमिंग को, और बेल आइकन को दबा देना जरूर, घंटे को दबा ही देना। जैसे मैंने इस बंदे को पट्टे से टपका दिया, इसको लूटा इसको। चलो अब गेम प्ले की बात ही करती हैं। जैसे मैंने इसको किल किया गाइस, बड़ा छोटा गेम प्ले, क्योंकि मैं सेकंड आता हूँ, फर्स्ट नहीं आ पाता, सेकंड ही आता हूँ। तो गाइस हाँ, मैं भूल ही गया, हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल ऑफ यू। मैंने बहुत दिन से वीडियो नहीं डाल रहा था गाइस, मेरा ना कुछ प्रॉब्लम चल रहा था, हाथ में थोड़ा सा लग गया था चोट, तो फिर मैंने वो वीडियो नहीं डाला। तो अभी मैं आ चुका हूँ। अभी तो छुट्टियाँ भी चल रही थी हर दिन, एक तो वीडियो आएगी ही आएगी। और गाइस मेरा फटाफट कराओ भाई, ये जल्दी सब्सक्राइबर बढ़ाओ। मतलब वो नहीं है आपके ऊपर, क्या बोलते, प्रेशर नहीं है, करना है तो करो, अच्छी लगी तो करना, और नहीं अच्छी लगेगी तो मत करना, कोई बात नहीं। तो मैं अभी ना यहाँ पे फायरिंग की आवाज़ आई थी और मैंने सामने एक बंदा देख लिया था मेरी सॉरी गाइस मैंने एक बंदे को देख रहा हूँ, तो मैं चाकू मार रहा हूँ, पता नहीं हवा में ही चाकू मार रहा हूँ। मैं नूब हूँ बहुत बड़ा, मैं यहीं पे नुआ गए, देखो मैं कहाँ फेंकता हूँ नुआ गए। और बेवकूफ़ नहीं था मैं, लेकिन बेवकूफ़ वाली हरकतें कर दी। देखो मेरे को कितना देखा, भगवान मेरे साथ है। ओ माय फ्रेंड गणेश, तू रहना साथ हमेशा। पटकाया और एक और पटकाने की कोशिश की, लेकिन नहीं पटकाया। बंदा आया लेकिन ये भागने की कोशिश, ये भाग रहा है। मैंने एक और शॉट दिया और ये खत्म। भाई अभी देखो लापरवाही कैसा किया मैंने, सामने खड़ा होकर अगर वो मैं बेंड करके मैं फायर कर देता तो मैं वहीं ख़त्म हो जाता, अभी लॉबी में चल जाता। अभी फिर मैं अभी यहाँ पे हील लगा के भगवान के गुण गाए जा रहा हूँ कि भगवान बहुत महान है। और अभी फिर मैं फिर सॉरी गाइस क्योंकि कफ हो गया मेरे को। मैं अभी रिलोड करके जोन में भागने का वो रहा, तो मेरे को लग रहा होता, मैं वहाँ से जब नीचे गिरता हूँ तो मेरे को लग रहा होता कि कोई है वहाँ पे, को दिखा होता है, ऐसा लगता है कि कोई होता है वहाँ पे। और मैं फिर वहीं में एकदम अटेंटिव होके चल रहा होता कि कोई बंदा मेरे को मारना दे। फिर सॉरी गाइस, तो मैं यहाँ पे देख रहा होता हूँ। आज गाइस दिल्ली में मौसम बढ़िया है, मतलब बारिश हो जा रही है, सुबह से हो जा रही है। तो गाइस हाँ, अभी तो ऐसी बातें कर रहा हूँ, तब ये देखो मेरे को सामने फायर की आवाज़ सुनाई दे रही होती है। तो गाइस आप मेरे को बताना कमेंट सेक्शन में कि मेरे को गाने डालने चाहिए कि नहीं डालने चाहिए। अभी भी मैं कन्फ्यूज रहता कि बंदा था कि नहीं था। फिर सॉरी गाइस, मैं इसको बीप कर दूंगा, कोई बात नहीं। मैं अभी इसको चल रहा हूँ, देखो मैं अभी जा रहा हूँ तो बंदे को ढूंढ ही रहा था। मेरे को तभी एक उड़ता है बस फ्लाइंग जेट बंदा मिलता है, जिसको मैं जट कर देता हूँ। अभी देखना आप, यू जस्ट वेट एंड वॉच। यस अब देखो, ये देखो इतनी दूर से मैं शॉटगन के ये वो होता है कि दूर से मार ही नहीं सकता आदमी, बबला जाएगा। एक शॉट देता हूँ जैसे तैसे, एक और इसको ही देता हूँ, छोड़ दे मेरा किल होगा, लेकिन नहीं, ये किल कर देता निबड़ा। फिर इसको कोई और किल दे देता, ये मेरा किल शायद से चुरा लेती है, तो मैं उसका किल चुरा लेता हूँ। मैं देखो लुक्कम छुपा खेल रहा था, मैं पटाखा मारने की कोशिश में था, फिर पटाखा नहीं मार पाया मैं, ये भाग गई, फिर पटाखा नहीं मार पाया मैं। 2 बंदे देखो भाग मैं भागता रहा, फिर मैं पीछे चला गया। फिर मैं यहाँ से मैं ये दिखा इसको, फिर मैंने इसको पटाखा मारा, फिर मैंने एक और पटाखा मारा और ये हो गई पेट के बल। फिर मैंने इसको फिनिश करा
अभी देखो इसको फिनिश किया तो मैं इससे देखते AK-47 लेके घूम रही थी नुबड़ी। तो मैं अभी देखो गाइस, अभी देखो आप बस देखो, जैसे तैसे करके देख लो बस गाइस। अभी सब्सक्राइब जरूर कर देना। अभी देखते हैं आगे। मैंने इस नुबड़े को देखा, ये मेरे को डैमेज दे देता, मैं समझता गया मैं, तभी मेरी शॉटगन चल जाती है शुचुक से और इसको ले आती है पेट के बल। पेट के बल आने के बाद मैं आराम से अब हील कर रहा था, लेकिन मेरे को डर लग रहा था कि 2-3 फुटस्टेप अभी भी थे। तो मैं इसको मार के मैं बाहर देखता हूँ, तभी एक सुपरमैन की तरह आता है और मेरे को नॉक करने की कोशिश कर देता, लेकिन मैं इसको नॉक कर देता। सुपरमैन की औलाद को मैं नॉक कर देता हूँ और इसको भी नॉक कर देता हूँ। इसको मैं शायद से नॉक नहीं करता, इसको कोई और नॉक कर देता है, कि मैं फटाफट हील मार रहा होता हूँ और ये बंदा आ रहा होता है। मैं डर गया, ओ माय गॉड बचा ले। और ये बंदा पिटाई खा रहा होता है दूसरे बंदे से। मैं दूसरे बंदे को शॉट मारता हूँ, क्या बोल रहा हूँ मैं, दूसरे बंदे को शॉट मारता हूँ और सॉरी गाइस, दूसरे बंदे को शॉट मारता हूँ, इसलिए तभी मेरे को मारता है। फिर मैं भाग जाता हूँ। ये बंदे को मैं देख रहा हूँ तो मैं देख लिया था कि ये क्या कर रहा है। मैं चुपचाप भागता हूँ, ये भी ऊपर चले जाता है, पर मैंने इसको एक शॉट तो दिया लेकिन ये फिर भाग जाता है। और मैं यहाँ पे बैठ के चुपचाप हील कर रहा था कि कोई मेरे को मार ना दे। इसको मैंने हील करने के बाद फिर मैं यहाँ से निकल जाता हूँ। अगर 7 ही मिनट की जो मैंने सोचा ट्रिम क्या करने का फ़ायदा, तो 7 मिनट है, वॉच टाइम भी बढ़ जाएगा, सब कुछ हो जाएगा। वॉच टाइम ये गाइस, अभी मैं हील करके उसे बढ़ा लो, तो साउंड भी फुल कर लेता हूँ अपना, ताकि आराम से सुन सकूँ और आपको भी सुना सकूँ। तभी मैं यहाँ पे भी देख रहा हूँ तो डर के जा रहा हूँ कि बंदा है कि नहीं। तभी देखते हैं यहाँ से निकल चुका है बंदा, फुर हो चुका है फरार। और यहाँ पे मैं ऊपर चढ़ जाता हूँ। अभी देखो मैं यहाँ से फिर शक्तिमान बन के जंप करता हूँ छत पे, फिर उतर जाता हूँ। फिर यहाँ पे मैं देखता हूँ कि कोई है। अभी मेरे को बंदे की आवाज़ अभी नहीं आई होती, अब आती है। अब देखना मेरे को 2 बंदा दिखेगा, एक तो ये रहा और एक पूरा। मैं देखो मैं ग्रेनेड फेंकता हूँ, कहाँ पे फेंकता हूँ आप लोग सोच रहे होगे कहाँ पे फेंका इसने। तो मैं यहाँ पे छुप के पीछे छुप जाता हूँ इसकी दीवार के, कि मेरे को मार ना दे। फिर मैं इस खिड़की से कूद के, ये बंदा आ रहा था, फिर मैं इसको एक पटक से देता हूँ और ये हो जाता है नॉक होता है, मतलब पेट के बल हो जाता है। और विक्ट्री मेरे से छीन लेता है, 2 बंदे हैं वो डू होते हैं, तो वो मेरी विक्ट्री छीन लेते हैं। मैं भाग रहा होता है जोन के अंदर, तो आखिरी के अभी बंदे बचने वाले होते हैं बस। अरे देखो फिर मैं यहाँ से भाग रहा होता हूँ ऊपर कि अभी 2 ही बंदे बचेंगे। ये देखो यही 2 आखिरी बंदे जिसने मेरे को मारा। तो अभी देखना फटाफट से ये लोग मार के 3 कर दिया, और मैंने एक को करने की कोशिश की लेकिन नहीं कर पाया, और ये मेरे को मार दिया। मैं तो सोच रहा था आसानी से मार दूंगा, लेकिन पता नहीं कैसी गोली आस पास चली गई और मैं मर गया। तो गाइस गुड बाय, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।